मेरे क्लास में एक रोशनी करके लड़की थी, बहुत चमकती थी गाइस। ये लाइट देख रहे हो, इससे ज्यादा रोशनी चमकती थी। वो क्लास में आ जाती थी, लौंडे ऐसे हो जाते हैं, भाई यार रोशनी फ्लैश बंद कर, फ्लैश बंद कर। एंड रोशनी की हमारी क्लास हर चीज की दीवानी थी, लाइक स्नीजिंग, चीखना। तुमने देखा लड़कियां कितना क्यूट चीखती हैं? आई एम सॉरी, हाँ मजा आ गया। और यही भाई कोई लौंडा चीखे, हाँ आसपास के लौंडे डर जाते, क्या भाई बॉल हो गया, मैटर हो गया, हॉकी लग गया, हॉकी लग गया, हॉकी लग गया। लड़कियों की चीख चीख होती है यार, लड़कियों का चीख होता है दुआ, मोहब्बत, पैगाम। लड़कों का चीख होता है आतंकवाद। लड़के चीखते हैं ना, कभी कभी यूनाइटेड नेशन निंदा कर देती है। बहुत ही गलत एक्टिविटी हुई यहाँ पे। लाइक रोशनी चीखती थी, लौंडे मधोश हो जा रहे हैं।